तो जय हिंद ऑल, कैसे आप सब दोस्तों। उम्मीद करूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइज फाइनली भाई आप सबके लिए वीडियो आ चुकी है आर्मी ऑर्डिनेंस कोर में क्लर्क के लिए JOA। सर हमारा टाइपिंग टेस्ट सर कैसे होगा, कैसे नहीं होगा, सर कितने सर पास हुए, सर क्या क्या डॉक्यूमेंट चेक हुए, बहुत सारे कमेंट्स आप सबके आते रहते हैं। तो भाई आपको बता दो दोस्तों, आज आपका टाइपिंग टेस्ट हो चुका है, मतलब काफ़ी सारे कैंडिडेट्स का हो चुका है। और भाई कैसे क्या हुआ है, कितना आपको टाइम मिला है, बैक स्पेस अलाउडमेंट था या फिर नहीं था, कितने कैंडिडेट्स पास हुए, जिनका पास हो गया है, कितना आपका कंपटीशन है दोस्तों, कैसे आपको भर्ती होना है, आपके सभी डाउट्स को क्लियर करने वाला हूँ मैं। गाइस आपको फुल वीडियो को वॉच कर लेना है, वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना। और बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे कह रहे हैं कि सर आपने सर हमें गलत जानकारी दे दी है, ऐसा सर आपने क्यों किया, और सर आपने सर हमें फेक जानकारी क्यों दी। तो गाइज देखिए, आपको बता दूं भाई, मैं गाइज आपको पता है काफ़ी टाइम से मैं आपसे जुड़ा हुआ हूँ। इससे पहले जो आपकी भर्ती आई थी मेडिकल असिस्टेंट की और टीममेट की, फायरमैन की, उस टाइम पे गाइज मैं खुद सेंटर पे गया था भाई, आप सबके लिए, आप सबकी जितनी मतलब भाई जितना मेरे से हुआ मैंने आपकी हेल्प करी। भाई पूरे यूट्यूब पे आपको कोई जानकारी नहीं देता, जिस जानकारी मैं आपको मैं प्रोवाइड करवाता हूँ। ये सब आप भी जानते हो, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे पे विश्वास करते हैं, आपको सब पता है मेरे बारे में। मुझे कुछ आपको बताने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप मेरे साथ जुड़े हुए हो, पर्सनली दिल से भी अटैचमेंट है आप सबका मेरा। आप सब मुझे फॉलो करते हो, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखे हो, मैं वीडियो बनाता हूँ आप तुरंत आते हो कि हाँ सर ने कुछ ना कुछ हमें गाइड किया होगा, कुछ ना कुछ हमें अच्छा बताया होगा, तभी आप मेरे से जुड़े हुए हो। तो गाइस बात करता हूँ टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग। दोस्तों जो आपका टाइपिंग टेस्ट आज हुआ है मेरे भाइयों का, मेरी बहनों का, वो हुआ है 10 मिनट का। गाइस उन्हीं की भाई वेबसाइट थी, उन्हीं का भाई सॉफ्टवेयर था, उन्होंने गाइस खुद से एक भाई सॉफ्टवेयर मतलब डेवलप किया था। उसके ऊपर भाई उन्होंने खुद से एक टाइप का जो पैराग्राफ ऑलरेडी वहाँ पे रखा हुआ था कि आपको वो टाइप करना था, ठीक है। बैक स्पेस आपको अलाउडमेंट था, जो कि आपको मैंने पहले ही बताया था। आपका जो भाई देखिए मैंने क्या कहा, इस पहले क्या हुआ था, इससे पहले जब की भर्ती आई थी आर्मी ऑर्डिनेंस कोर की क्लर्क की JOA के लिए, उस टाइम पे भाई क्या हुआ था, जो अगर टाइपिंग टेस्ट हुआ था वो टाइपिंग मास्टर में हुआ था, 2 मिनट का हुआ था, बैक स्पेस अलाउडमेंट था आपका। इंटर के बाद आप बैक स्पेस नहीं कर सकते थे, लेकिन भाई आज जो आपका हुआ है टाइपिंग टेस्ट, उसमें भाई आपका फुली बैक स्पेस अलाउडमेंट था, ठीक है। और गाइस ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ है 10 मिनट का हुआ है, और कई भाई सेंटर्स पे 4 या 5 मतलब इस टाइप में बंदे पास हुए हैं, किसी पे 9 भी हुए हैं, 10 भी हुए हैं, 12 भी हुए हैं। लेकिन ये भाई कंपटीशन आपका बहुत ही कम रह गया है अभी। और DV आपका क्या है कि बाद में हुआ है, पहले क्या हुआ था दोस्तों, पहले वाली भर्ती में आपका DV हुआ था फर्स्ट में, आपकी बार क्या हुआ, आपका सेकंड में हुआ है। मतलब जिनका भी टाइपिंग टेस्ट पास हुआ है उन्हीं के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चेक हुए हैं। अदरवाइज आपका पहले क्या हुआ है, इसमें आपका भाई आइडेंटिटी, आपका ID प्रूफ चेक किया है, आपका एडमिट कार्ड चेक किया, आपका बायोमेट्रिक होने के बाद आपको सीधा कीबोर्ड के ऊपर बैठा दिया टाइपिंग टेस्ट के लिए, है ना। ये सब आपका प्रोसेस आज हुआ है। और जिनका भी टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाइड हुआ है, आपका जो पेपर है मार्च के महीने में उन्होंने कंडक्ट करवाने की बात बोल दी है। आपका जो एडमिट कार्ड है, पहले क्या था गाइस, पहले क्या था भाई, वो फेज मैंने खुद देखा हुआ है भाई, ठीक है। यूट्यूब पे कौन क्या बोलता है मैं उस पर इतना ध्यान देता नहीं हूँ दोस्त, जितना मुझे नॉलेज है, जितना मुझे पता है, मैं आपको वही गाइड करता हूँ, ठीक है। वो कहते हैं कि यार जो मेरे पे मतलब विश्वास करते हैं वही मेरे मेरे भाई बंधु हैं, वही मेरे पे विश्वास करके मेरे चैनल सब्सक्राइब करके रखे हुए हैं। अब हवा में तीर मारने मुझे आते नहीं है यार, कि मैं हवा में तीर मार दूँ, कुछ भी ऐसे ही बोल दूँ, नहीं। हाँ ये कि कई भाई काफ़ी टाइम बाद भर्ती आई है दोस्त, तो भाई उनका थोड़ा बहुत प्रोग्राम चेंज हुआ है, उन्होंने टाइपिंग टेस्ट का जो टाइमिंग है वो थोड़ा बढ़ा दिया है, बाकी सब सेम था, कुछ इसमें दिक्कत नहीं थी। आपका भाई फुली यहाँ पे बैक स्पेस अलाउडमेंट था, है ना। आपका टाइपिंग टेस्ट था, आपको अलग से पेपर नहीं मिला आपका वहीं पे। ये कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट था टाइपिंग मास्टर में नहीं हुआ भाई, उन्हीं की वेबसाइट पे हुआ है, उन्हीं के एक अलग से सॉफ्टवेयर में हुआ है, लेकिन हुआ है भाई वो आपको कंप्यूटर के अंदर ही मिला है। ये बात भी आपको सच है, ये आपको मतलब बात मालूम पड़ गई होगी। भाई बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं, जो बहुत सारे यूट्यूबर्स बहुत खुश हैं कि हाँ भाई उस चैनल ने ऐसी जानकारी दी थी, मज़ा आ गया यार, उसकी बात गलत साबित होगी। भाई देखो क्या होता है कि मैं कोई रिक्वायरमेंट सेल में तो हूँ नहीं कि हाँ भाई मुझे ऐसे ऐसे कैंडिडेट्स का टाइपिंग टेस्ट करवाना है। सो गाइज भाई गवर्नमेंट है, ये कुछ भी हो सकता है यार, ठीक है। आज आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ है, क्या पता परसों का पेपर ले लें, ऐसा भी हो सकता है। तो यार इसमें कुछ नहीं कह सकते यार, गवर्नमेंट का यही चीज़ है भाई, कुछ भी चेंज कभी भी हो सकता है। तो गाइज जिनका भी टाइपिंग टेस्ट पास हुआ है मेरे भाइयों का, मेरी बहनों का, आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। एंड जिनका भी टाइपिंग टेस्ट पास हुआ है प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा पर्सनली। और गाइज बहुत जल्दी बाद आप भर्ती हो जाओगे इसमें, क्योंकि कंपटीशन बहुत ही कम है ना। एग्जाम पैटर्न के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, प्लीज़ आप वीडियो जाकर चेकआउट कीजिएगा। सिलेबस के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ मैं, आप प्लीज़ चेक कीजिएगा। और ऐसे मौके बार बार नहीं आते हैं, है ना। जिनका भी टाइपिंग टेस्ट पास हुआ था, आपके ओल्ड डॉक्यूमेंट ओरिजिनल चेक हुए थे, आपको पता भी होगा, ठीक है। गाइस मैंने आपको पहले बताया था आपको सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल लेके जाने हैं। मैं हमेशा गला फाड़ फाड़ के बात करता हूँ आपसे, भाई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना, है ना। जो नहीं लेके गए वो फेल हो गए होंगे यहाँ पे।
गाइज डॉक्यूमेंट्स में बहुत सारे कैंडिडेट्स फेल हुए हैं आज, जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ। और गाइज आपका एफिडेविट भी वहाँ पे काम नहीं कर रहा है, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। गाइज देखिए ध्यान दो यार, बहुत सारे कैंडिडेट्स मुझे पूछते थे कि सर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट मांगते हैं नहीं मांगते। मैंने हमेशा बोला भाई नहीं मांगेंगे एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। यही हुआ है दोस्त, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया। अब ऐसे भी थे यूट्यूब पे भाई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवा लो यार, मतलब ऑनलाइन साइट, ऑनलाइन मतलब पैसा लोग कमा रहे थे, ऑनलाइन पैसा कमा रहे थे इस भर्ती में। मैं कैंडिडेट्स को बता रहा हूँ यार, आपको कुछ नहीं बनवाना यार, आपके पास डिप्लोमा डीसीए का चल जाएगा। मैंने आपको क्या बोला था, चला ठीक है। जिसके पास जो भी भाई कंप्यूटर का डिप्लोमा था वो सभी वह पे वैलिड माने गए। कुछ आपको दिक्कत आई, नहीं दिक्कत आई। आपको गाइड किसने किया, एक्सपर्ट नॉलेज ने किया। गाइस देखिए मैं भी भगवान नहीं हूँ यार कि आप सोच रहे हो कि नहीं यार ये सर तो भगवान है। भाई मैं भी इंसान हूँ आपकी तरह, तो थोड़ी बहुत मिस्टेक हो जाती हैं। और भाई मेरी गलती नहीं है यहाँ पे, वो रिक्वायरमेंट सेल की गलती है कि उन्होंने कुछ चेंजमेंट किया है, लेकिन मुझे लगा था कुछ चेंजमेंट नहीं करेंगे वो। आप भाई मेरी वीडियोज को जाके चेक करो, मैंने आपको हमेशा ये बोला है भाई पहले टाइपिंग ऐसे हुआ था। अगर सब भाई अच्छा रहा, आपका जो टाइपिंग टेस्ट का शेड्यूल जो है चेंज नहीं हुआ, वही आपका पैटर्न रहा, तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा 2 मिनट का होगा, टाइपिंग मास्टर में होगा। आपको मैंने बार बार बोला है। तो भाई यहाँ पे काफ़ी टाइम बाद भर्ती आई है आपकी, तो उन्होंने भाई आपका जो भाई टाइमिंग था वो थोड़ा चेंज कर दिया, बाकी सब सेम था, कुछ दिक्कत नहीं, कुछ परेशानी नहीं थी, ठीक है। और भाई जो मेरे भाई बंधु जाने वाले हैं आगे टीममेट और फायरमैन, भाई आपके डॉक्यूमेंट हैं आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं। अगर आपके नाम में मिस्टेक है वो वैलिड नहीं है, एफिडेविट आपका वैलिड नहीं माना जाएगा। यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट्स काफ़ी टफली चेंज हो रहे हैं, मतलब कि चेक किए जा रहे हैं बारीकी से एकदम। आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, आपने क्या क्या उसमें डॉक्यूमेंट्स जो आपने लगाए थे, भाई ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जो आपने डॉक्यूमेंट लगाए थे वो आपके सभी चेक हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आपने अपलोड कर दिया का सर्टिफिकेट 2000 मतलब कि 24 का आपके पास है 2015 का, तो आप फेल हो सीधा। सीधी सी बात है भाई, सीधी बात, नो बकवास, आप सीधा फेल हो इसमें, है ना। तो आपके डॉक्यूमेंट सब ओरिजिनल होने चाहिए, आपने जो अपलोड किए हैं वही डॉक्यूमेंट आपके चेक होंगे, आप पास हो, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है। और गाइज आपका टाइपिंग टेस्ट कैसा रहा आज का, प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा भाई। थैंक यू सो मच दोस्तों, आपने मुझे इतना सपोर्ट किया है। और भाई आपको बता दो दोस्तों, जो आपका एग्जाम है मार्च में, आई थिंक 2 मार्च का पेपर है आप सबका। आप सबको बेस्ट ऑफ लक एग्जाम्स के लिए। आपके पास पूरा 1 महीना मेरे भाइयों मेरी बहनों, तैयारी कर दो, बस धमाका उठा दो यार, ठीक है। मेरी ऐप है ये, इस पे गाइज मैंने स्पेशली नोट्स आप सबके लिए डाले हुए हैं। आप जाओ भाई नोट्स को पढ़ो, पढ़ाई करो, मेहनत करो। जीके और इंग्लिश के नोट्स मैंने स्पेशली बनाए हैं आप सबके लिए। जिनका भी टाइपिंग टेस्ट पास है मेरे भाई, ऐसे मौके बार बार नहीं आते हैं। पढ़ना है, मेहनत करनी है दोस्त, और जल्दी से जॉब हासिल करना है, ठीक है। तो